stream of commerce from your own very own Delhi University, Hansraj College. Any Hansraj College students here? So come on, give him a big love. Yeah, come on. Start preparing in college itself, which, as I've already told you, is, according to me, definitely the right time and the best time to start preparing. Gave his first attempt immediately upon graduation in 2018 and secured rank 22 in the very first attempt. Let's give him a huge number. Hello everyone. So as sir has introduced me already, my name is Himanshu Nagpal and I qualified civil services examination this year with the rank of 26. My option was commerce and accountancy and I qualified this examination at the age of 22. And I want to thank Unique Shiksha, Amrit sir, DP Agarwal sir for inviting me over here. It's extremely a proud opportunity for me to stand at this place where I was sitting at the opposite side of the dais and listening to speakers, and a day that I get the opportunity to sit at this side. And Delhi University people, they do have a privilege of being at a place where the best of the teachers, best of the professors, best of the opportunities are available to you. And even after this, if you're not able to clear this examination, it's on you. First attempt, when I entered the college, so coming from a small town in Haryana, it was actually a challenge for me to be the same person as many of you. How many of you are in first year now? So yes, I'll be speaking to a person 5 years down, like the person I was 5 years back. Entering the college from a small town, it is actually difficult to mingle in that crowd of college and interact with those Delhi educated people. It's really difficult. You must have realized it. But the thing is, this whole life, not just this examination, it's about a challenge of challenging yourself, challenging your abilities, challenging your skills and improving upon them. Every roadblock that you'll get in the way, it's a challenge and you have to cross it anyhow. Make it a way towards success and the destination will be there. So, as has already addressed, that I started preparing for this examination when I was in third year of my college, although it was a bit late for me because there was an age factor. I couldn't have given it just after the graduation, so I had to take 1 year of gap. So if any of you have this doesn't have this factor, start preparing now. There's no doubt about it. And the topic that I'll be discussing about is the need of right guidance and strategy in the civil services examination. You must have all been aware of Mahabharata and Bhagavad Gita. So like the way Krishna guided Arjuna in this battle, you need your Arjuna in this race, in this battle. So because this examination to me is more of like an abstract painting. There are like multiple meanings to it. ये एग्जाम पर्टिकुलरली डिफिकल्ट नहीं है, ऑनेस्टली डिफिकल्ट नहीं है. आई नो मेरी ऑफ माय बैचमेट्स वुड किल मी फॉर दैट, बट ये एग्जाम एक्चुअली डिफिकल्ट नहीं है. इट्स जस्ट अ नॉर्मली अवेयर पर्सन दैट दे रिक्वायर, एंड इट्स एक्चुअली अ प्रॉब्लम दैट वी हैव इन द एजुकेशन सिस्टम, दैट हमें अभी तक ग्रेजुएट के बाद हम एक एग्जामिनेशन देंगे जहां पर हमको 6 से 12 तक का नॉलेज चाहिए होता है. इज इट अ प्रॉब्लम, और लाइक हाउ कैन यू सी दैट इट्स अ टफ एग्जामिनेशन. It's just how we take upon this process. Ye examination mein, it's not just about studies or your knowledge. I can see this third person. I can see that confidence in his face when I was sitting in that side. Like the way he remembered the facts, 137 crore, I wasn't aware of it. So it's, but the problem is that after a time, it's not about knowledge. I can see like the place I was studying. So there were people having ample amount of knowledge, ample amount of facts in their minds, but it's not eventually about that. It's about your personality. It's about how confident of a person you are, how faithful on your own abilities of a person you are, how patient of a person you are. आपको लगता होगा इस examination में कितना 15, 16, 17 घंटे पढ़ना पड़ता है. It's not that.
कोई यहाँ पर जब मुझे बोलता था कि 4-5 घंटे पढ़ने से हो जाता था, मुझे भी मजाक लगता था, तुम्हें भी लग रहा होगा शायद, बट एक्चुअली यही होता है. 4-5 hours ऑफ स्टडी मैक्स एट द स्टार्टिंग. यूर इन कॉलेज 2-3 hours ऑफ स्टडी एवरी डे ऑफ न्यूज पेपर्स और सम बेसिक things which you can make yourself aware about. These two kids are from 8th class or some, so unko to shayad bas pata bhi hogi, India ka map bhi aata ho, states pata ho, they're very good. Then in college, what I would advise you to do not kill your graduation by just studying all the time. You have to build your personality. UPSC ka exam mein aapka graduation ka kya role hai? I was fortunate enough to attend one of the sessions conducted by D.B. Agarwal sir, and I asked a doubt ki should I continue with my graduation subject. So there he said yes, and unhone reason diya tha ki unhone pucha tha ki am I confident about my graduation subject? Yes, I was. Is it a good scoring subject? Yes, it was. Achhi classes, achha material available? Yes, it was there. तो क्यों हम माइंड में आके बार बार ऑप्शन जब ले लाते कि यार ये तो ज्योग्राफी ले लेते हैं या एंथ्रोपोलॉजी या सोशियोलॉजी ले लेते हैं. इट्स एक्चुअली प्रॉब्लम विद स्टूडेंट ऑफ हिस्ट्री ऑनर्स इज टेकिंग अप सोशियोलॉजी. मतलब ही हैज 3 years ऑफ हार्ड वर्क डन, 3 years ऑफ नॉलेज टॉट बाय द बेस्ट प्रोफेसर्स दैट आर देयर इन द कॉलेज, स्टिल ही इज टेकिंग अप डिफरेंट ऑप्शन एंड इंक्रीजिंग अप हिज हार्ड वर्क रिक्वायर्ड बाय नो मेनी बाय डोंट नो हाउ मेनी नंबर ऑफ टाइम्स. सो हैव फेथ इन योर ग्रेजुएशन सब्जेक्ट. यही वो ग्रेस है या कॉन्फिडेंस की कि एक टाइम के बाद आपको लगेगा कि जो डिफरेंस आ जाता है ना, टॉकिंग अबाउट द नंबर्स, जो 6 लाख बच्चे देते हैं उनमें से एटलीस्ट 60-70,000 पीपल आर वर्किंग वेरी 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 हार्ड फॉर दिस एग्जामिनेशन. बट क्लियर कितने का होता है? 800 का. IAS कितने बनते हैं? अराउंड 180. तो ये डिफरेंस कहाँ आ जाता है? ये डिफरेंस आ जाता है आपकी पर्सनैलिटी टाइप में. कितना ये सिर्फ पर्सनालिटी इज नॉट जस्ट अबाउट द पर्सनालिटी टेस्ट इन इंटरव्यू, दिस होल एग्जामिनेशन टेस्ट योर ऑल ट्रेट्स ऑफ पर्सनालिटी. रोज आपको ये एग्जाम गिरा के पटकेगा, आपको फिर उठना है. आपको रोज लगेगा कि ये तो नहीं हो पाएगा, ये नहीं हो पाएगा. इवन लाइक आई स्टिल रिमेंबर जब मैं घर जाता था ना फ्रॉम माई कॉलेज, सो लाइक द अंकल जस्ट नेक्स्ट टू माई हाउस यूज्ड टू आस्क मी क्या कर रहे हैं. ही यूज्ड टू टेल मी कि मैं नहीं बताता था पहले, तो मैंने बताने लगा कि अंकल की आई गो फॉर सिविल सर्विसेज. तो अच्छा IAS जाओगे, तुमको लगता तुम कर पाओगे? अरे उससे नहीं हुआ, तुमसे नहीं हुआ, तुमसे क्या हो पाएगा? लगता था यार सच में यार उससे भी नहीं हुआ, उससे भी नहीं हुआ, मुझसे क्या होगा? बट इट्स नॉट अबाउट दैट. आई एम डैम श्योर अबाउट दिस फैक्ट कि द पीपल सिटिंग इन दिस ऑडिटोरियम एटलीस्ट 15-20 people will go through it. क्योंकि कल मैं भी हम भी यहीं बैठते थे. I still remember 2 years back, me and my friend Abhishek Jain, we were just sitting right there. He is an IRS now, I am an IAS now. So it's just about how careful you are. When I entered the college, my dad just told me one fact: respect the people you have in college, you listen to. Because आप अपने teachers को respect नहीं करोगे और अपने professors को या अपने guide को respect नहीं करोगे, you won't listen to them. So it's very important you respect your teachers. आप अभी first year में हो, it's actually a blessing that I felt कि 3 साल graduation की और 2 साल बाद में studies के, this was the lesson that I learned and I used every way that I could and it actually paid off to me. And talking about some of the facts, some of the myths that there are in civil services examination कि 5-year process है, book warm होना पड़ता है, engineers ज़्यादा निकालते हैं, या बहुत ही एंडलेस सिलेबस है. इट्स नॉट देयर. 1 साल बहुत है. आप ग्रेजुएशन के जस्ट बाद 21 साल की एज में निकालो, यू हैव एम्पल अपॉर्चुनिटीज आगे करियर में. यू हैव स्काई इज द लिमिट फॉर दैट. पता नहीं आप कहां कहां पहुंचोगे. एंड देन डू नॉट ट्रस्ट ऑल दिस मिथ्स. इफ यू हैव कॉन्फिडेंस, ट्रस्ट योर ओन अबिलिटी. बी प्राउड ऑफ द बैकग्राउंड यू आर फ्रॉम एंड द पर्सन यू आर. And about some of the doubts you must have having while in college, ki college mein kitne ghante padhna hai, kitne ghante college ko devote karna hai, ya apna time yahan wahan spend karna hai ki nahi. You just, whenever you go to sleep every day in college na, just make sure ki aapne aaj ek nayi cheez sikhi ki nahi, ki aap kal se ek better aadmi bane ki nahi,
कि आप कोई भी इवेंट में गए या कोई भी आपने सोसाइटी ज्वाइन किया. मेनी पीपल, आपको पता होगा कॉलेज में बहुत सारी सोसाइटीज होती हैं, बहुत सारे क्लब्स होते हैं, रेगुलर इवेंट्स होते रहेंगे, फेस्टिवल्स होंगे. दे आर अ प्लेटफॉर्म टू टीच यू समथिंग. डू नॉट इग्नोर देम. दैट्स व्हाट आई एम टेलिंग यू. दे आर वेरी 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 इंपॉर्टेंट. आई यूज टू पार्टिसिपेट इन ऑल द इवेंट्स दैट आई कुड एंड दैट आई फेल्ट वॉज रिक्वायर्ड फॉर मी. ऐसे ही ब्लाइंडली किसी भी नहीं करता था. So make sure that this 3 year of personality transformation that are available to you, you use it very, very wisely. And devote your time to your college. आप अपने से अच्छी graduation subject को अच्छे से पढ़ाई करो. और 2-3 घंटा आप अगर if you join any coaching in graduation itself, then it will be like 1 or 2 hours of study, maybe 1 or 2 times in a week. Or even if it's not there, like you can study at your home, 2-3 ghanta max to max. Isse zyada nahi padhna hota. Roz aap Hindu padhte honge. If you would have started the preparation, how many of you have the idea of UPSC syllabus? Ki ek baar padha hoga, aapko laga hoga aa gaya. It's not about that. Aapko usko ghot ke pee jana hota hai na, waisa karna hota hai. Previous year question papers, UPSC syllabus, they're just the bible. It's if you try to स्ट्रेटन इट, आपको दिखेगा कि देर आर वेरी स्ट्रेट टॉपिक्स, एक लिमिटेड नंबर जिसपे आप एक ही पेज बना के अपने प्रिपरेशन को आगे बढ़ा सकते हो. एंड देन सम ऑफ द थिंग्स दैट यू हैव टू बी केयरफुल इन कॉलेज दैट डीपी अग्रवाल सर हैज ऑलरेडी मेंशन कि उल्टी सीधी चीजों में मत पढ़ना. इनको भी पता है क्या उल्टी सीधी चीजें होती होंगी. आगे यू विल गेट टू नो अबाउट इट. एंड देन इट्स एक्चुअली वेरी इंपॉर्टेंट. यू फील स्टार्टिंग में इट्स जस्ट अ बिगिनिंग बट इट नेवर एंड्स. And you have to be very, very consistent and honest to yourself. Ask yourself every day, ki, are you the same person your parents are expecting you to be? Are you the same person your parents have sent with the hopes and dreams that they're taking at home? Ki roz jhoot bol ke ghar pe kuch nahi milega. So make sure, agar aapke parents dream kar rahe hain aapke liye ki ek beta civil servant ban ke aayega, stand up to it. Is exam mein just 3 trinity of things are required. That I believe. This right motivation, right hard work and right guidance. जैसे कि अमृत सर बता रहे थे कि वहां पर राजेंद्र नगर मुखर्जी नगर बजाओगे बुक वाला विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट अगेन बुक वाला विल ऑल्सो टेल यू कि ये बुक पढ़ लो वो बुक पढ़ लो. आई तो इवन रिमेंबर आई वॉज ट्रेवलिंग बाय रिक्शा मॉक टेस्ट देने जा रहा था तो वहां पर रिक्शा वाला ने पूछ लिया था कि भैया वर्ल्ड हिस्ट्री के लिए क्या पढ़े. मैंने बोला ये बुक पढ़ेगी तो एनसीईआरटी पर कब होगा. तो इट हैपन टू यू एज वेल कि सब तुमको वहाँ गाइड करेंगे, एडवाइस करेंगे, ये बुक पढ़ लो वो बुक पढ़ लो. बट आपको अगेन मैं बोलूंगा इट्स अगेन अबाउट द टेस्ट ऑफ योर कॉन्फिडेंस इन योर एबिलिटीज. आपको पता है कि दिस बुक इज राइट, अ टॉपर सजेस्टेड दिस बुक, अ पर्सन क्लोज टू यू सजेस्टेड दिस बुक, स्टिक टू इट. आपके टीचर्स ने आपको सजेस्ट किया, रिस्पेक्ट देम, लॉक दिस बुक्स, रीड देम ओनली. बार बार यहाँ बात है कि एंडलेस नंबर ऑफ बुक्स हैं. इतनी हिस्ट्री पढ़ने लगोगे ना, हजारों बुक्स मिल जाएंगी, ये वो प्लाजा टू पार्टीशन, स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस, ये. बट आपको आप एक सब्जेक्ट में क्या लगता है कि अगर आप पढ़ने लग रहे हो, आप, मुझे स्टार्टिंग में भी ये लगता था कि जैसे मैं कॉलेज में था तो मैंने हिस्ट्री की एनसीईआरटी पढ़ ली, मैं सामने वाले हिस्ट्री ऑनर्स की वजह से डिबेट करने चालू कर दिया. इट्स अ जनरल स्टडीज पेपर, यू हैव टू हैव अ जनरल आइडिया जस्ट लाइक ए 12th क्लास स्टूडेंट वुड हैव. अगर आप कोई अच्छे से बच्चा 6 से लेकर 12th तक पढ़ता था, उसको 12th के अंदर जो नॉलेज होना चाहिए उतना ही आपको इस एग्जामिनेशन के लिए होना चाहिए. आपको कुछ मास्टर नहीं बनना किसी सब्जेक्ट में, जस्ट अ वेरी जनरल आइडिया अबाउट, दैट्स व्हाई द नेम जनरल स्टडीज. इसलिए वन एडवाइस कि नेवर ट्राई टू बी अ जनरलिस्ट. अ परफेक्शनिस्ट इन योर ऑप्शन एंड अ जनरलिस्ट इन योर जनरल स्टडीज पेपर. इतना अंदर किसी चीज में घुसे कोई फायदा नहीं है, इट विल टर्न आउट बैड. And then write about the right motivation part. Ki, how many of you have thought ki kyun karna hai ye paper? Ek baar 2-3 ghanta baith ke, even Diksha would agree ki interview ke time pe this is the toughest question to prepare for. Why you want to be an IAS? Humko wahan tak bhi nahi pata hota ki why you want to be an IAS? And it's actually it's not funny. Like, tumko pata chalega jab interview stage pe aaoge ki this is the toughest question to prepare. क्योंकि सब वहां जाके बोलेंगे कि वी वॉन्ट टू हेल्प अदर्स, वी वॉन्ट टू डू दिस एंड ब्रिंग अ चेंज इन द सोसाइटी. सबको करना है. एंड हाउ वुड द बोर्ड मेंबर्स ट्रस्ट यू? तो मेक श्योर कि आपको अपना रीजन, एक्चुअल रीजन पता हो अभी से.
क्योंकि वो रीजन अगर पता होगा यू विल बी एबल टू टॉयल योरसेल्फ एवरी डे डू दैट हार्ड वर्क एंड ब्रिंग दैट एनर्जी इन यू इन कॉलेज इटसेल्फ तो प्रिपरेशन स्टार्ट करने से पहले नो दिस पेरेंट्स ने बोला है या पड़ोसी बन गया या गर्लफ्रेंड से ब्रेकअप हो गया इसलिए नहीं बनना इट्स एक्चुअली अ रीजन पीपल लाइक आई हैव सीन इट्स नॉट इट डज साउंड स्ट्रेंज बट इट्स नॉट स्ट्रेंज इट्स एक्चुअली वन ऑफ द रीजंस तो मेक नो योर रीजन एंड हैव अ वेरी ऑनेस्ट रीजन ऑफ व्हाई यू वांट टू बिकम एन आईएएस ऑफिसर बिकॉज नहीं होगा तो आप दो तीन दिन पढ़ लोगे चार चौथे पांचवें दिन रुक जाओगे वो मोटिवेशन नहीं रहेगा एंड मेरा मोटिवेशन कॉलेज से आई न्यू आई विल टेल यू दैट स्टोरी सो आई वॉज अ पार्ट ऑफ लाइक स्टूडेंट्स ऑफ हंसराज वुड नो एनेबलिंग यूनिट इज देयर इन द कॉलेज सो आई यूज टू हेल्प विजुअली इम्पेयर पीपल ड्रॉन ड्राफ्ट देयर नोट्स एंड राइट पेपर्स फॉर देम सो अ सीनियर ऑफ माइंड केम एंड टोल्ड द स्टोरी कि वो एक जॉइंट सेक्रेटरी लेवल के ऑफिसर के पास गए और उनको उन्होंने बोला कि देयर इज आप बच्चों को ये क्यों अवेलेबल नहीं कराते वॉइस रिकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर जहां पर बुक्स अपने आप वॉइस में रिकॉर्ड हो जाएंगे एंड दैट ऑफिसर वाज़न्ट अवेयर ऑफ दिस फैक्ट एंड व्हेन बट द गुड पार्ट वाज जब उनको पता चला उन्होंने ही मेड श्योर कि एक हफ्ते के अंदर सबको अवेलेबल दे दिया सो आई कुड सी कि किस एक पोजिशन ऑफ अथॉरिटी है जहां पर मैं रोज इतना हार्डवर्क कर रहा हूं तभी एक दो बच्चों की हेल्प कर पा रहा हूँ वहां पर वो एक पोजीशन पे है एक अथॉरिटी है अच्छे रिसोर्सेज हैं वो कितने लोग को एक इंस्टेंस में हेल्प कर पा रहे हैं एंड दैट लिटिल स्माइल दैट यू सी ना किसी की हेल्प करने के बाद इज नथिंग बेटर देन दैट सो नो योर रीजन एंड बी कंसिस्टेंट एंड ऑनेस्ट टू योरसेल्फ जब प्रिपरेशन स्टार्ट किया था आई एंड द स्पीच एट दिस नोट कि जब मैंने प्रिपरेशन स्टार्ट किया था आई जस्ट पेस्टेड दिस पोस्टर ऑन माई वॉल एंड यू टू सी इट एवरी डे If you can't fly, you run. If you can't run, you walk. If you can't walk, you crawl. But you never stop. So you have to be that. You have to be that animal which never stops. एक दो घंटा घर पे शादी है, घर पे कुछ problem आई है, बहुत ज़्यादा खुशी हो गई, semester exam में top कर लिया, उस दिन भी पढ़ो. एक दो घंटा पढ़ो, आदत लगा लो. It's like your regular actions. आप एक बार आदत लगा दोगे ना, चार पांच दिन रोज दो तीन घंटा पढ़ने की आदत लगाओगे पांचवें दिन आप नहीं पढ़ोगे तो आपको लगेगा ये क्या कर रहा हूं योर एक्शन आर लाइक योर एटीट्यूड एंड योर एटीट्यूड टर्न्स इनटू बिहेवियर वो बिहेवियर आपको लगेगा कि यार ये अगर नहीं कर रहा हूं तो इट्स समथिंग अननेचुरल टू इट सो ऑल द बेस्ट टू ऑल ऑफ द एस्पिरेंट्स एंड स्टूडेंट्स ऑफ दिल्ली यूनिवर्सिटी इट्स रियली अ प्राउड मोमेंट फॉर मी एंड आई रियली फील हैप्पी एड्रेसिंग यू ऑल एंड आई होप यू ऑल कम टू दिस साइड ऑफ द डाइस two or three years down the line and address your future younger ones. Thank you all.